लोग लाए हैं गिफ्ट और इसे हम लोग करेंगे अनबॉक्स। तो चलिए अनबॉक्स। ये कैडबरी का ओरियो है, तो संस्कार करने वाला है इसे अनबॉक्स। तो गाइस देखते हैं कि इसके अंदर क्या निकलने वाला होता है। ओह वाह! तो गाइस ये आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत तरीके का स्नैक्स और बिस्किट है। तो गाइस लाइक कमेंट शेयर बाय बाय।